थैंक गॉड। Instead, go to the hospital. ओके। हाय शौकत भाई, कैसे हो? ज़्यादा मत बोलो। अरे भाई, तुम्हारा बहन यूट्यूबर बनेगा तो तुमको मोबाइल नहीं देगा चलाने। अरे फिक्र नहीं भाई, दूसरा फ़ोन है। सब्सक्राइब कर दिया, थैंक यू अंशिका Hey, यादव can you जी। do- 21 लाइक। थैंक यू फॉर 21 लाइक्स। What's the favor if you want? What do भाई you want? आज ना 500 लाइक का टारगेट है। You look really nice. थैंक यू। हेलो यूनिक आर्ट्स। फ्री फायर भाई कैसे हो? हेलो। ओके सना। थैंक यू साक्षी। सना जय कैसे हो? हिंद। सना आप क्या करते हो? जय हिंद जी, जय हिंद। राधे राधे एवरीवन। What is your first chapter in science book? ओके आशीष, It's matter in our surrounding. मानवी ने चोरी करके खाया खाया है है। क्या? नहीं, खाया होगा? इससे पहले मैं स्कूल जो में थी। चोरी करके खाते हुए बताते थे। इससे पहले मैं स्कूल में Thank you, थी। subscribe। उसके Hello, बाद मैं शौकत आके आशीष। लंच की। शौकत भाई कैसे हो? तो मैं If you क्या don't खाऊंगी? mind, can you be friends? Yes। Yeah, we can. We all are friends. Why do you get a pimple? Because I go to school and a hot day. Bicycle. हाँ, धूप हो रही है बहुत ज्यादा। In which class do you study, Sana? हाय निशा, हम रायबरेली यूपी से हैं। भाई गेम ओवर कर दिया फ्री फायर भाई, ऐसे थोड़ी होता है। जोधपुर गवर्नमेंट स्कूल। जोधपुर गवर्नमेंट गर्ल। अरे पानी पी लो, इरिटेटिंग लग रहा है। नाइस क्यूट गर्ल। और आपकी स्टडी कैसी चल रही है बेटा? माँ पास में ही बात कर रही हैं। क्या तुम लोग अंग्रेजी? अरे जो इंग्लिश में बोलता है उससे इंग्लिश में बोल देते हैं भाई। और यू मैं- रियली डिजर्व इट नाउ। व्हाट? क्या तुम लोग? ठीक है ना? अरे भाई ऐसे स्पैम मत करो। वाटर पी लो। ओके जी। कैसी लाइव चल रही है छोटे? भाई 500 लाइक ठीक चल रही है लाइव तो। आज। राम राम भाई, राम राम भाई के भाई कैसे Okay, हो? and we are from Raebareli and you are from Bareilly. भाई के भाई कैसे हो? कुछ लोग लाइक कीजिए, कुछ सब्सक्राइब कीजिए। बेटा तुमको इंग्लिश आती है? थोड़ी तो आती है। 500 लाइक का टारगेट सही है, पोल डाल दीजिए। मैजिक भाई थोड़ा रुक के मैं कमेंट करोगे तो ध्यान से भी क्या पढ़ें। तुम? हम भी है भाई। हाँ भाई सोनू आप भाई मेरा comment कैसे हो नहीं भाई? पढ़ रहे हैं रवि सैनी। जय हिंद भाई, जय हिंद भाई। बी आर आप कैसे हैं? देखिए जिनको पाकिस्तान कराची से। comment हम लोग इंडिया से हैं। हम Okay, अंश। के लिए दुआ पुणे करना, तबीयत महाराष्ट्र। ठीक नहीं है। ओके आयशा। आयशा जी, वेल आप क्या करते हैं? देखिए जब बहुत सारी कमेंट जोया की अपनी दुनिया। हेलो जोया, वी आर फ्रॉम यूपी रायबरेली। जरूरी कमेंट करानी होती है तो उसके उसमें आप दोनों ब्रो सिस्टर को राम राम। राम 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 भाई। राम। बांग्लादेश। दी आप कहाँ से हो? हम ढाका। ओके। रायबरेली उत्तर प्रदेश इंडिया से हैं। सिस्टम ने आपके चैनल पर कॉपीराइट नोटिफिकेशन नाम के भाई स्पैम ना नहीं हुआ करो, ऐसा कुछ ठीक नहीं है ना? करते हम। यूट्यूब इस तरह से स्पैम नहीं हम कोई करता। गलत कमेंट नहीं करते हैं, ऐसा नहीं हो सकता। क्या कर रही है? मानी थोड़ा सा कमेंट ओपन वो भी वॉइस। नीचे जाओ, बहुत सारे कमेंट्स आ चुके हैं। हेलो, और आप सभी कहाँ कहाँ से हो माय न्यू व्यूवर्स? रिप्लाई मी हार्दिक पांडे। हेलो हेलो साहिब का बनकारे। वाटर मत पीना बहन। ओके आशीष यादव नहीं पी रहे हैं। आप राधे राधे। हिंदू हो या मुस्लिम? राधे आपका राधे नाम तो लग एवरीवन। रहा थैंक है यू फॉर 30 आप लाइक। हिंदू हो। 500 हम हिंदू ही हैं और हम रिलीजन के बारे में बात नहीं करते क्योंकि रिलीजन हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई होने से पहले हम एक इंसान हैं। छोटी सुनो, बोलिए प्रेम जी। हेलो आद्या, हाउ आर यू? हेलो दीप, कैसे हो आप? और आप सभी कैसे हो और कहाँ कहाँ से हो? मनदीप सिंह का फेमस डायलॉग पूछ लूँ क्या? मैं नहीं जानती, ये हिचकियों की साउंड अलग अलग आ रहा है। मुझे जवाब नहीं दिया आपने। 30 लाइक भाई। 500 लाइक का टारगेट। हेलो, थैंक यू जिपिन जी। क्या हो गया, हिचकी आ रही है? हम बढ़िया हैं सोनू हुड्डा जी। हेलो श्रेया, हिचकियाँ आ रही हैं? हाँ, एडिट नहीं है भाई,